अल्हम्दुलिल्लाह। अब आप कहें यरहमुकल्लाह। यरहमुकल्लाह। आपको पता है जो भी स्नीज करता है वो कहता है अल्हम्दुलिल्लाह, और फिर जो उसके सामने वाला इंसान होता है वो कहता है यरहमुकल्लाह। फिर वापस जिसने स्नीज करी होती है वो कहता है यहदिकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, आपने तो बहुत ही प्यारी बात बताई। जी हाँ दोस्तों, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत ही प्यारी सुन्नत है। आप भी इस पर अमल करें और अपने बच्चों को सिखाएं। अल्लाह हाफिज दोस्तों।